क्या आपने कभी सोचा कि एक छोटा सा खुश फल आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल सकता है क्या वाकई एक ही चीज़ जिसम से कमज़ोरी खून की कमी थकावट जोड़ों का दर्द गैस कब्ज और जहनी दबाव को ख़त्म कर सकती है और अगर आपका जवाब नहीं है तो आज आप हैरान होने वाली हैं क्योंकि छुआरा यानी खुश खजूर वो कुदरती ताकत है जो सदियों से लोगों की ताकत हड्डियों की मजबूती जहनी तेज़ी और खून बढ़ाने के लिए इस्तेमाल हो रही है आज मैं आपको वो तीन रेमेडीज बताने वाली हूँ जिन्होंने हज़ारों लोगों की ज़िंदगी बदली और अगर आपने सही तरीके से इस्तेमाल कर ली तो आप भी चंद दिनों में अपने जिसम में ताकत गर्मी खून और अंदरूनी मजबूती को महसूस करेंगी अब सवाल यह है कि छुआरा है क्या और जिसम में कैसे काम करता है छुहारा दरअसल खजूर की वो किस्म है जो सूखने के बाद गज़ाइत में कई गुना ताकतवर हो जाती है सूखने के अमल में इसके अंदर मौजूद मिठास आयरन कैल्शियम पोटाशियम और मदनियात हज़ारों माइक्रो पार्टिकल्स में टूट कर आसानी से ज्यादा होने वाली शक्ल इख्तियार कर लेते हैं इसलिए छुआारा जिसम में जाते ही उनकी रफ्तार को तेज़ करता है जिसम को अंदर से गर्म करता है हड्डियों को कैल्शियम फ्राहम करता है दिल को नार्मल रखता है थकन दूर करता है हारमोन्स को मुतवाजन करता है दिमाग को फौरी तो देता है दुरानी खून को बढ़ाता है अगर कोई इंसान मुसलसल कमज़ोरी सर्दी लगना हाथ पाँव ठंडे रहना या जल्दी थक जाना महसूस करे तो सीधा सीधा अमामत है कि जिसम की अंदरूनी तो कम हो चुकी है और छुआरा इस कमी को हैरत अंगेज तौर पर तरीके से पूरा करता है अब पहली रेमेडी आपको बताने लगे हैं जो कि छुआरा प्लस दूध से बनता है ये रेमेडी तौर पे उन लोगों के लिए है जिन्हें खून की कमी हो अनीमिया हो चक्कर आते हैं हाथ पांव कांपते हैं दिल घबराहट होती है सर्दी बहुत लगती है नींद कम आती है जिसमानी ताकत कम है और मेटाबॉलिज्म को सुस्त हो जिनका क्योंकि छुआरा दूध के साथ मिलकर खाली कुदरती मल्टीविटामिन बन जाता है इसका इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि रात को दो से तीन छुहारे आधे कप दूध में भिगो दें सुबह इसी दूध को पाँच से सात मिनट उबालें ताकि छुहारा नरम हो जाए अब इस छुहारे को चम्मच से मसल कर दूध के साथ खा लें और पी लें अब इस दूध और छुहारे का हमारे जिसम पर साइंसी असर क्या होता है इसका यह असर होता है कि आयरन खून बनाने वाली खुलिए जो आर होते हैं वो तेज़ी से बढ़ती हैं कैल्शियम और दूध हड्डियों की कमज़ोरी को दूर करते हैं पोटाशियम दिल को नॉर्मल रखते हैं कुदरती मिठास जिसम का ग्लूकोज़ लेवल को मुतवाजन करती हैं जिसम में गरमाइश पैदा होती है और सुस्ती ख़त्म हो जाती है और ये रेमेडी इन बीमारियों में बहुत ही काम की है जिनको खून की शदीद कमी हो खात में माहवारी की कमज़ोरी हो हमल के बाद की कमज़ोरी नज़ला जुकाम सर्दी हो बार बार थकावट हो कमज़ोर दिल और लो ब्लड प्रेशर वाले लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अब मैं आपको दूसरी रेमेडी बताने लगी हूँ पेट इंसानी जिसम का सबसे अहम हिस्सा है अगर पेट खराब है तो जल्द डल हो जाती है वजन बढ़ने लगता है गैस और अपहरा होता है दिल पर बोझ पड़ता है भूख कम हो जाती है जिगर सुस्त पड़ जाता है छुआरा शहद और नीम गर्म पानी पेट के लिए गोल्डन डिटॉक्स है इसका इस्तेमाल करने का तरीका कैसे है और हमने इसको कैसे बनाना है रात को दो छुआरे नीम गर्म पानी में भिगो दें सुबह वो पानी आप पी लें छुआरे निकाल कर शहद में डुबोकर कर इसको खा लें और ये किस तरह से हमारे ऊपर असर करता है पेट और आंतों में जमी हुई हवा को निकालता है कब्ज़ को सिर्फ दो से तीन दिन में ठीक करता है जिगर की सिफाई करता है मेटाबॉलिज्म को तेज करता है जिसम में हल्का पान लाता है वजन कम करने में मदद देता है क्योंकि मैदा फाल होता है और ये किन मिसाइल में बेहतरीन है खास तौर पे गैस कब्ज़ और पेट में जलन भूख का ना लगना फैटी लीवर वजन ना घटना फूला हुआ पेट अब मैं आपको तीसरी रेमेडी बताने लगी हूँ जिसको हम बम पावर कहेंगे ये नुस्खा इन लोगों के लिए है जो कि पढ़ाई करते हैं जहने दबाव में रहते हैं ज़्यादा काम करते हैं हड्डियों में दर्द महसूस करते हैं स्किन और चेहरे की चमक चाहते हैं हर वक्त थकावट महसूस करते हैं इसका इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि रोज़ाना सुबह निहार मुँह दो छुआरे पाँच बादाम और दो काजू ये दिमाग में क्या तब्दीली लाता है दिमाग में खून की रवानी को बढ़ाता है न्यूरॉन्स को ग्लूकोज और मादनियात मिलते हैं मेमोरी शार्प होती है जहनी थकावट को ख़त्म करती है और नींद को बेहतर लाती है और इसका हमारे जिस्म में हड्डियों और जिस्म पर क्या असर होता है कैल्शियम और हेल्दी फैट्स हड्डियों को मजबूत करते हैं जोड़ों के दर्द में आराम देते हैं और जिसम को तोनेई से भर देते हैं और छुआरों के इस्तेमाल खून की कमी हड्डियों की कमज़ोरी बच्चों की कमज़ोरी और सर्दियों की थकन कमज़ोर दिल ग, पेट का गैस और कब्ज़ वजन कम करने के मिसाइल जहनी कमजोरी असाबी कमजोरी डिप्रेशन और जहनी दबाव हाजमे की खराबी कमज़ोर भूख मर्दाना कमजोरी खातिन के हारमोनल कमज़ोरी चेहरे की रंगत पीली हो जाना जिसमानी सर्दी और सुस्ती इन सब को ये दूर करता है आखिर में एक हकीकत आपके दिल तक पहुंचाना चाहती हूँ आपका जिसम आपकी अमानत है अगर आप इसकी परवाह करेंगी तो ये आपको वो ताक़त वो सुकून और वो तो देगा जिसका आप तस्वर भी नहीं कर सकती छुआरा कोई आम खुश फल नहीं जो सदियों से ताकत हरारत खून और ज़िंदगी के आलाम माना गया है अगर आपने आज से इन तीन रेमडीज़ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया तो आप ना सिर्फ अपनी कमज़ोरी थकावट खून की कमी और बीमारियों को पीछे छोड़ देंगी बल्कि आप अंदर से ज़िंदा मजबूत तोना और रोशन हो जाएंगी याद रखिए ज़िंदगी बदलने के लिए हमेशा बड़ी चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती कभी कभी छोटी सी चीज़ों से भी कुदरती ताकत से भी आपके पूरे वजूद को बदल देती हैं अपने जिसम को ये तोहफा दें और ख़ुद को ये मुहबत दें और देखें कि चंद दिनों में आपकी सेहत कैसी नई जिंदगी की तरह खिल उठती है